हेलो स्टूडेंट्स, सो आई वेलकम ऑल ऑफ माय यूट्यूब चैनल राठौर क्लासेस मिर्जागंज। जी हाँ दोस्तों, तो आप सभी को पिछले क्लास में हम लोगों ने ये डिस्कस कर रहा था हमने ये डिस्कस कर रहा था किसके बारे में? ह्यूमन हार्ट के बारे में। किसके बारे में? ह्यूमन हार्ट यानी कि मानव हृदय के बारे में। तो उसमें बहुत सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस हो गया था और कुछ पॉइंट बच गया था जो कि अभी क्लियर करने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी का वीडियो स्टार्ट किया जाए और आगे का कार्यक्रम शुरू किया जाए। वही बात हुआ, आगे का वीडियो बनाना शुरू किया जाए। ठीक है, तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं ये बता दें आपको। आज पढ़ने वाले हैं हृदय पेशी के बारे में और हृदय की आवाज़ के बारे में। किसके बारे में? हृदय पेशी के बारे में। और किसके बारे में? हृदय के आवाज़ के बारे में। तो सबसे पहले ये बताते हैं हृदय पेशी के बारे में। किसके बारे में? हृदय पेशी के बारे में। तो हृदय पेशी होता क्या है? पेशी मतलब मांस, पेशी मतलब मांस। जो ये है, ये पेशी है, मांस पेशी है ना। तो हृदय भी कुछ पेशी का बना हुआ होगा, कोई ना कोई मांस पेशी का बना होगा। ठीक है, तो हृदय जो पेशी का बना होता है उसको बोलते हैं मायोजेनिक। क्या बोलते हैं? मायोजेनिक। इसका कहने का मतलब क्या हुआ? जो हृदय पेशी का बना हो उसे मायोजेनिक कहते हैं। क्या कहते हैं? मायोजेनिक। तो हम लोगों का हृदय किसका बना होता है? पेशी का बना होता है। किसका बना होता है? हृदय पेशी का बना होता है। इसलिए हम लोगों के हृदय को कैसा हृदय बोला जाता है? मायोजेनिक हृदय। कैसा हृदय? मायोजेनिक हृदय। मायोजेनिक कहने का मतलब क्या हुआ? जो हृदय किसका बना हुआ हो? पेशी का बना हुआ। मायो का मतलब मसल का बना हुआ हो। ठीक है, तो सबसे पहले बताते हैं हृदय पेशी दो प्रकार के होता है। कितने प्रकार के? दो प्रकार के। एक होता है नोडल ऊतक और दूसरा क्या होता है? सामान्य ऊतक। एक होता है नोडल ऊतक और दूसरा क्या होता है? सामान्य ऊतक। और नोडल ऊतक के अंतर्गत 4 प्रकार के स्व उत्तेजनशील हृदय पेशी के फाइबर पाया जाता है या हृदय पेशी के फाइबर से बना होता है। कितने प्रकार के? 4 प्रकार के स्व उत्तेजनशील हृदय पेशी के फाइबर का बना होता है। कौन? नोडल ऊतक। ठीक है, तो पूछेगा नोडल ऊतक कैसे बना हुआ होता है? तो 4 प्रकार के उत्तेजनशील हृदय पेशी के फाइबर से बना हुआ होता है। कौन? नोडल ऊतक। फिर देखेंगे कि 4 प्रकार के नोडल ऊतक कौन कौन सा होता है। तो सबसे पहले होता है एसे नोड, दूसरा होता है एवी नोड, तीसरा होता है पुरकिंजे फाइबर, तीसरा होता है हिज के बंडल, चौथा होता है पुरकिंजे के फाइबर। तो सबसे पहले हो गया एसे नोड, दूसरा क्या हो गया? एवी नोड, और तीसरा क्या हो गया? बंडल के हिज या हिज के बंडल, और चौथा क्या हो गया? पुरकिंजे फाइबर। तो एक एक करके सबके बारे में जानने वाले हैं। तो सबसे पहले देखते हैं एसे नोड के बारे में। किसके बारे में? एसए नोड के बारे में। इसको SAN भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? SAN। अब इसका फुल फॉर्म क्या हुआ? साइनो एट्रियल नोड। इसका फुल फॉर्म क्या हुआ? यस से हो गया साइनो, ए से हो गया एट्रियल और एन से हो गया नोड। तो इसका फुल फॉर्म क्या हो जाता है? साइनो एट्रियल नोड। इसको हिंदी में भी लिख दिए साइनो अलिंद नोड। कैसा नोड? साइनो अलिंद नोड। तो ऐसे नोड बोलिए या ऐसे यन बोलिए या साइनो आर्ट्रियल नोड बोलिए या साइनो अलिंद नोड बोलिए, सबका नाम क्या है? सेम ही है, एक ही बात है। ओके, अब इसका दूसरा नाम भी है। कैसा नाम? इसका दूसरा नाम है पेस मेकर। इसका दूसरा नाम क्या है? पेस मेकर। पेस क्या होता है? पेस मतलब स्पीड। कोई भी चीज़ को करने के लिए पेस होता है ना, स्पीड होता है ना। जो भी स्पीड से काम करता है बोल देते हैं उसका क्या है? वो पेस है। वो उस पेस से काम करता है। जैसे इसी को क्या बोलते हैं? पेस मेकर। क्या बोलते हैं? पेस मेकर। और इसी को पेस मेकर क्यों बोलते हैं आगे पता चलेगा। देखिए, जो ऐसे नोड होता है ये पाया जाता है हृदय के अलिंद में। किसमें? अलिंद में। और वो भी ये होता है बायां अलिंद और ये होता है दायां अलिंद। कौन सा अलिंद? दायां अलिंद। ठीक है, ये है दायां अलिंद और ये कौन सा अलिंद है? बायां अलिंद। ये तो आपको पता है, पिछले वीडियो से आपको ये पता है। ओके, अब क्या बता रहे हैं कि ये जो ऐसे नोड होता है कहाँ पे पाया जाता है ये बता रहे हैं। तो एसए नोड दायां अलिंद के
ऊपरी भाग में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? दायां अलिंद के ऊपरी भाग में। ऐसे नोड कहाँ पाया जाता है? दायां अलिंद के ऊपरी भाग में। देखिए यहाँ पे लिखे हैं कि ऐसे नोड कहाँ पाया जाता है? दायां अलिंद के ऊपरी हिस्से में। कहाँ पाया जाता है? दायां अलिंद के ऊपरी हिस्से में। तो ये हृदय का ये हो गया बायां अलिंद, ये हो गया दायां अलिंद, और ये हो गया दायां निलय, और ये क्या हो गया? बायां निलय। तो जो भी ऐसे नोड होगा कहाँ पर होगा? हृदय के दायां अलिंद के ऊपरी ओर, दायां अलिंद के ऊपरी ओर। ठीक है। उसके बाद क्या होता है? ये करता क्या है? ये 1 मिनट में, कितना मिनट में? 1 मिनट में 72 से 75 बार क्रिया विभव उत्पन्न करता है। क्या उत्पन्न करता है? 72 से 75 बार क्रिया विभव उत्पन्न करता है, यानी कि वोल्टेज जनरेट करता है, इलेक्ट्रिक विद्युत जनरेट करता है, ऐसा समझिए। ठीक है ना। कितना बार करता है? 72 से 75 बार। और जो भी ये 4 प्रकार के नोडल उत्तक है वो क्या है? स्व उत्तेजनशील है। कैसा है? स्व उत्तेजनशील कहने का मतलब जो अपने आप उत्तेजित होता हो, जो अपने आप उत्तेजित होता हो। तो ये जो स्व उत्तेजनशील वाला उत्तक है, 4 प्रकार के नोड है, 4 प्रकार के नोडल उत्तक है, 4 प्रकार के हृदय पेशी के फाइबर का बना हुआ जो भी है उत्तक है, नोडल उत्तक है, उसमें सबसे पहला आता है एसए नोड। सबसे पहले क्या आता है? एसए नोड, एस ए नोड। और पूछेगा कि एसए नोड कहाँ पाया जाता है, तो बोलना है दायां अलिंद के ऊपरी भाग में, दायां अलिंद के ऊपरी भाग में। और एसए नोड करता क्या है? 72 से 75 बार, कितना? 72 से 75 बार क्रिया विभव उत्पन्न करता है, यानी कि ऐसे करके सिकुड़ाता है, इसमें क्रिया विभव उत्पन्न करता है, तभी तो अलिंद सिकुड़ेगा। तो अलिंद का रक्त कहाँ जाएगा? निलय में। फिर निलय सिकुड़ेगा तो निलय का रक्त कहाँ जाएगा? पूरे शरीर में, इस प्रकार से जाएगा। ठीक है। अब दूसरा बात करते हैं, देखिए एबी नोड के बारे में। किसके बारे में? एबी नोड के बारे में। तो जैसे ऐसे नोड का बहुत सारा नाम था, उसी प्रकार से एबी नोड का भी बहुत सारा नाम है। जैसे देखिए एबी नोड को बोलते हैं एवियन। क्या बोलते हैं? एवियन। और इसको इंग्लिश में अगर जो फुल फॉर्म बोला जाएगा तो इसको बोला जाएगा आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर नोड। क्या बोला जाएगा? आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर नोड। इसको हिंदी में भी लिख दिए हैं आर्ट्रियो वेंट्रिकुलर नोड, तो इसका ये नाम हो जाएगा। ऐसे नोड को क्या बोलते थे? पेस मेकर। ऐसे नोड का दूसरा नाम पेस मेकर, और एभी नोड का दूसरा नाम पेस सेटर। एभी नोड का दूसरा नाम पेस सेटर। इसका कहने का मतलब क्या हुआ? दोनों में अंतर क्या हुआ? किसको पेस मेकर, किसको पेस सेटर कहेंगे, ये समझिए। तो ऐसे नोड क्या करता है? 72 से 75 बार क्रिया विभव उत्पन्न करता है। 72 से 75 बार क्रिया विभव उत्पन्न करता है, मतलब बनाता है। 72 से 75 बार क्रिया विभव बनाता है, तो ये स्पीड को बनाता है, क्रिया विभव को बनाता है। इसीलिए ऐसे नोड को क्या बोलते हैं? पेस मेकर बोलते हैं। मेक मने बनाना, मेकर मतलब बनाने वाला। ठीक है। तो ऐसे नोड क्या करता है? 72 से 75 बार क्रिया विभव को बनाता है, इसीलिए ऐसे नोड को पेस मेकर भी कहते हैं। अगला, एभी नोड को पेस सेटर क्यों कहते हैं? एभी नोड को पेस सेटर क्यों कहते हैं? क्योंकि ये जो एभी नोड है वो 1 मिनट के लिए, ये 1 मिनट के लिए या 0.1 सेकेंड के लिए क्या करता है? अलिंद को रोक करके रखता है। किसको रोक करके रखता है? अलिंद को रोक करके रखता है। कब? जब निलय संकुचित होगा तब। जब भी निलय संकुचित होगा उस टाइम अलिंद को कोई रोकने वाला चाहिए। मान लीजिए इससे रक्त कहाँ आ गया? निलय में। अलिंद से रक्त कहाँ आ गया? निलय में। अब निलय संकुचित होगा, तो जिस टाइम निलय संकुचित होगा उस टाइम अलिंद को कोई रोकने वाला होना चाहिए। तो अलिंद में ही, दायां अलिंद में ही नीचे की ओर एक और बंडल होता है जिसको बोलते हैं एभी बंडल, एभी नोड। कौन सा नोड? एभी नोड बोलते हैं। तो ऐसे नोड होता है दायां अलिंद के ऊपरी भाग में, और एभी नोड होता है दायां अलिंद के निचली भाग में। ऐसे नोड जो होता है क्रिया विभव उत्पन्न करता है 72 से 75 बार, इसीलिए इसको पेस मेकर भी बोलते हैं। एभी नोड जो है ये क्या करता है? पेस को सेट करता है। पेस को सेट करता है, इसका कहने का मतलब क्या हुआ? जो भी स्पीड से हो रहा है काम उसको सेट करने का काम करेगा। जैसे जब भी इससे रक्त इसमें आएगा, अलिंद से रक्त किसमें आएगा? निलय में आएगा। तो जब निलय संकुचित होगा उस टाइम अलिंद को रोक करके रखेगा। कौन? ये एभी नोड रोक करके रखेगा 0.1 सेकेंड के लिए। कितने देरी के लिए? 0.1 सेकेंड के लिए। तो ये क्या कर रहा है? पेस को सेट कर रहा है, स्पीड को सेट कर रहा है, इसीलिए इसको पेस सेटर बोले।
और ये पेस को बना रहा था, इसलिए इसको पेस मेकर बोले। तो दोनों समझ में आ गया। आगे देखिए, आगे होता है हिज के बंडल। तीसरा कौन सा नोडल ऊतक होता है? हिज के बंडल। ये क्या होता है? ये जो एवी नोड से है कुछ तंतु जैसा संरचना निकला हुआ होता है। एवी नोड से कुछ तंतु जैसा संरचना निकला हुआ होता है और जो दो भागों में विभाजित होता है। कितने भागों में विभाजित होता है? दो भागों में। एक इधर बढ़ जाता है, एक इधर बढ़ जाता है। ठीक है, इसी को बोलते हैं क्या? इसी को बोलते हैं हिज के बंडल। किसका बंडल? हिज के बंडल। ठीक है, इस प्रकार से बढ़ जाता है। और ये हिज के बंडल से, इस हिज के बंडल से इस प्रकार से रेशा निकलता है। क्या निकलता है? इस प्रकार से हिज के बंडल से रेशा निकलते हुए दिखेगा और इस रेशा को बोलते हैं पुरकिंजे फाइबर। इस रेशा को क्या बोलते हैं? पुरकिंजे फाइबर। रेशा को क्या बोलते हैं? पुरकिंजे फाइबर। तो यहाँ पे लिखे हैं हिज के बंडल से निकलने वाली रेशा। तो ये जो अभी लाल से बनाए थे वो क्या बना है? हिज का बंडल। तो हिज के बंडल से जो भी निकलने वाला रेशा दिख रहा है वो रेशा क्या होगा? पुरकिंजे फाइबर होगा। क्या होगा? पुरकिंजे फाइबर होगा। तो ये जो भी रेशा बनाए हैं ये क्या है? पुरकिंजे फाइबर। कौन सा फाइबर? पुरकिंजे फाइबर। ओके। और ये जो बीच में लाल वाला बनाए हैं जो कि इससे एक तंतुनुमा आकृति, बंडल नुमा आकृति निकलता है, इसको क्या बोलते हैं? हिज के बंडल। क्या बोलते हैं? हिज के बंडल। क्या बोलते हैं? हिज के बंडल। तो इस प्रकार से हृदय में 4 प्रकार के नोडल ऊतक पाए जाते हैं। कौन कौन? एसए नोड, एबी नोड और हिज के बंडल और पुरकिंजे फाइबर। ठीक है, एसए नोड कहाँ पाया जाता है? दाएं अलिंद के ऊपरी भाग में। एसए नोड कहाँ पाया जाता है? दाएं अलिंद के ऊपरी भाग में। और ये क्या करता है? 1 मिनट में 72 से 75 बार क्रिया विभव उत्पन्न करता है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं? पेस मेकर बोलते हैं। ठीक है, अच्छा। एबी नोड कहाँ होता है? दायां अलिंद के निचले भाग में। दायां अलिंद के निचले भाग में। और ये क्या करता है? पेस को सेट करता है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? पेस सेटर बोलते हैं। जब भी निलय संकुचित होगा उस टाइम अलिंद को क्या करेगा? 0.1 सेकेंड के लिए रोक करके रखेगा, इसलिए इसको पेस सेटर बोलते हैं। फिर यहाँ से कुछ बंडल जैसा आकृति निकला होगा, बंडल जैसा ऊतक निकला हुआ होगा जो 2 भागों में बटा हुआ होता है, उसी को बोलते हैं हिज के बंडल। किसके बंडल? हिज के बंडल। ठीक है, फिर ये हिज का बंडल जो दिख रहा है उससे कुछ कुछ रेशा जैसा आकृति निकलता है और उसी को बोलते हैं पुरकिंजे फाइबर। क्या बोलते हैं? पुरकिंजे फाइबर। ओके, तो इस प्रकार से क्या हो गया? हृदय का चारों ऊतक क्या हो गया? खत्म हो गया। हृदय के चारों ऊतक क्या हो गया? खत्म हो गया। इसका काम क्या था मेनली? देखिए इधर बात, ऊपर वाला अलिंद होता है, नीचे वाला निलय होता है, इतना तो आपको पता है। ठीक है, उसके बाद क्या होगा? जब अलिंद में रक्त आया था, जब अलिंद में रक्त आएगा या आया था तो बता चुके हैं ना पहले भी। ठीक है, तो मान लीजिए रक्त अलिंद में आ गया। अलिंद में क्या होता है? रक्त आता है और निलय से रक्त निकलता है। ऐसे करके बताए थे ना कि रक्त किस में आता है? अलिंद में। और किससे निकलता है? निलय से। तो निलय से निकलता है, अलिंद में आता है। तो अलिंद में क्या हुआ? रक्त आया। अब ये आया हुआ रक्त को कहाँ भेजेगा? नीचे की ओर। कहाँ भेजेगा? नीचे की ओर आने की निलय में भेजेगा। तो कैसे भेजेगा? इसको संकुचित करेगा तभी तो भेजेगा। ठीक है, इसीलिए क्या होता है? यहाँ पे ऐसे नोड होता है और ये 72 से 75 बार क्रिया विभव उत्पन्न करता है, जिसके कारण क्या होता है? अलिंद संकुचित हो जाता है और सारा का सारा रक्त कहाँ आ जाता है? निलय में आ जाता है। ठीक है, ओके। और ये जो चारों प्रकार के था कैसा था? स्व उत्तेजनशील। कैसा था? स्व उत्तेजनशील। अगर ऐसे नोड क्रिया विभव बना दिया तो सब देखिए एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। सब क्या होता है? एक दूसरे से जुड़ा हुआ होता है। ऐसे नोड जुड़ा हुआ होता है एबी नोड से, एबी नोड जुड़ा होता है हिज के बंडल से, हिज के बंडल से जुड़ा होता है पुरकिंजे फाइबर। तो सभी नोडल ऊतक एक प्रकार से जुड़े हुए होते हैं। तो जब इसमें क्रिया विभव उत्पन्न होता है तो सभी लोग अपने आप से स्व उत्तेजनशील हो जाते हैं, अपने आप ही उत्तेजित हो जाते हैं। कैसे? अच्छा, जब तार में करंट वहाँ दिया जाता है तो बल्ब जल जाता है कि नहीं? स्विच से करंट देते हैं तो पंखा चल जाता है कि नहीं? वही प्रकार से जब ऐसे नोड में क्रिया विभव उत्पन्न हुआ तो ये सभी एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। चाहे एबी नोड हो, चाहे हिज के बंडल हो, चाहे पुरकिंजे फाइबर हो, ये सभी आपस में जुड़े होते हैं।
इसीलिए फिर क्या हो जाता है, ऐसे नोड के वजह से जो भी क्रिया विभव उत्पन्न किया है उसका प्रभाव सभी पर देखने को मिलता है। तो जिसके कारण अलिंद सिकुड़ता है, फिर ये रिलैक्स होता है, उसके बाद निलय सिकुड़ता है तो अलिंद रिलैक्स रहता है। इस प्रकार से एक सिकुड़ेगा तो दूसरा रिलैक्स में रहेगा, दूसरा सिकुड़ेगा तो जो पहला था वो रिलैक्स में हो जाएगा। तो इस प्रकार से हृदय का पेशी क्या होता है, खत्म होता है। तो अगर पूछेगा कि मानव का हृदय किसका बना होता है तो क्या बोलना है, हृदय पेशी का। किसका बना होता है, हृदय पेशी का। जब हृदय पेशी का बना होता है इसलिए मानव के हृदय को क्या बोला जाता है, मायोजेनिक। क्या बोला जाता है, मायोजेनिक। मानव के हृदय को मायोजेनिक कहा जाता है। मानव के हृदय को क्या कहा जाता है, मायोजेनिक। मतलब जो हृदय मांसपेशियों का बना हुआ है उसके हृदय के लिए क्या यूज करते हैं, मायोजेनिक। अच्छा, कोई कोई जीव जंतु में क्या होता है, उसका हृदय न्यूरॉन का बना होता है। किसका बना होता है, न्यूरॉन का। तो उसमें क्या यूज करते हैं, न्यूरोजेनिक। कौन सा जेनिक, न्यूरोजेनिक। जेनिक का मतलब बना हुआ, जेनिक का मतलब बना हुआ। तो न्यूरो का मतलब न्यूरॉन और जेनिक का मतलब बना हुआ। तो न्यूरॉन से बना हुआ हृदय को क्या बोलते हैं, न्यूरोजेनिक बोलते हैं। और हम लोग में क्या होता है, मायोजेनिक। तो जेनिक मतलब बनना और मायो मतलब मांसपेशी। मायो मतलब मांसपेशी। तो जो हृदय हम लोगों का किसका बना होता है, मांसपेशी का बना होता है, हृदय पेशी का बना होता है, इसीलिए क्या बोलते हैं, मायोजेनिक। कौन सा हृदय बोलते हैं, मायोजेनिक। ओके, अब इसके बाद क्या बताएंगे, हृदय के साउंड के बारे में। किसके बारे में, हृदय के साउंड के बारे में। तो प्लीज इसका स्क्रीनशॉट लें, उसके बाद देखते हैं हृदय के साउंड के बारे में। तो अब देखेंगे हृदय की आवाज के बारे में। किसके बारे में, हृदय की आवाज के बारे में। किसके बारे में, हृदय की आवाज के बारे में, यानी कि हार्ट साउंड के बारे में। किसके बारे में, हार्ट साउंड के बारे में। तो हार्ट साउंड क्या होता है, साउंड का मतलब आवाज। जैसे अभी हम बोल रहे हैं और आपको सुनाई दे रहा है तो ये भी एक प्रकार का आवाज हुआ, लेकिन ये तो किसका आवाज हुआ, मेरा आवाज हुआ। और यदि आप कुछ बोलते हैं तो आपको भी सुनाई देता है तो वो किसका आवाज होता है, आपका आवाज होता है। यदि आपके अगल बगल में आपको एक माता पिता बैठे हो, आपके फैमिली बैठे हो, परिवार बैठे हो, वो बोलते हैं तो उसका आवाज़ आपके कान में आता है और आपको सुनाई देता है। तो हृदय का आवाज़ क्या होता है, हृदय का आवाज़ मतलब हृदय, जो हृदय है वो भी आवाज़ करता है। क्या करता है, आवाज़ करता है। और इसको थोड़ा सा महसूस करना है तो इस प्रकार से देखिए, यहाँ पे क्या करेगा, धक धक डुब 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 ऐसे से करता है ना। यहाँ पे हाथ रख के देखिए, धक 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 ऐसे करेगा, होता है ना, धक धक करने लगा, वो सब नहीं जाना। तो हृदय की आवाज़ होती है, ठीक है ना, वो धक धक करने लगा वाला नहीं, हृदय का आवाज़। तो यहाँ पे सवाल आया कि हृदय के आवाज़ को किस यंत्र द्वारा सुना जाता है, किस यंत्र से सुना जाता है। तो बताइए हृदय की आवाज़ को किस यंत्र द्वारा सुना जाता है। तो हम बताते हैं स्टेथोस्कोप। कौन से स्कोप, स्टेथोस्कोप। कौन से स्कोप, स्टेथोस्कोप। तो स्टेथोस्कोप नामक एक यंत्र होता है जिसके द्वारा हृदय की आवाज़ को सुना जाता है। किसको सुना जाता है, हृदय की आवाज़ को सुना जाता है। ये क्वेश्चन पूछता है कि हृदय की आवाज़ को किस यंत्र के सहारे सुना करते हैं, स्टेथोस्कोप। ठीक है, ये क्या होता है, सभी डॉक्टर के पास देखे होंगे कि एक आला इस प्रकार से टंगा हुआ होता है, उसको आला बोलते हैं देहाती भाषा में। हम लोग बोलते हैं ना कि डॉक्टर का आला है, वो क्या है, डॉक्टर का आला है। तो डॉक्टर साहब जब आते हैं तो दो गो कान में ऐसे करके लगाते हैं और ऐसे करके चेक करते हैं, यहाँ सभी जगह यहाँ पे चेक करते हैं, ठीक है ना। तो वो क्या चेक करते हैं, हृदय की आवाज़ सुनते हैं। क्या सुनते हैं, हृदय की आवाज़ सुनते हैं और उसके द्वारा पता लगाते हैं कि आपका हृदय 1 मिनट में कितना बार धड़क रहा है। जी हाँ, ये पता लग सकता है। ओके, अब बात करते हैं कि जब हृदय चक्र पूरा हो जाता है तो हृदय का कितना आवाज़ सुनाई देता है, 2 आवाज़। कितना आवाज़ सुनाई देता है, 2 आवाज़। यानी कि हृदय का आवाज़ कितना प्रकार के होता है, 2 प्रकार के। एक होता है लब और दूसरा होता है डब। एक होता है लब और दूसरा होता है डब। इसका मतलब ये नहीं है कि लब का मतलब लब LOV नहीं, वो वाला लब नहीं है, LUB। क्या होगा, LUB, लब वर्ब, प्यार वर्ब। ज़्यादा आपको यहीं पर ध्यान जाता है, ये सब पर ध्यान नहीं देना है, ठीक है ना। तो लब होता है और डब होता है। डब मतलब डब साबुन नहीं, ये भी नहीं जानना है, ठीक है। तो LUB होता है और इसका क्या होता है, DUB होता है। तो हृदय का 2 प्रकार की आवाज़ होता है, एक होता है लब और दूसरा क्या होता है, डब। तो लब कब सुनाई देता है और डब कब सुनाई देता है, ये बताते हैं। तो ये देखिए आपका हृदय है, ये क्या है, हृदय है। अच्छा, आप ये बताइए
कि त्रिदलीय कपाट किधर होता है और द्विदलीय कपाट किधर होता है, बताइए जल्दी सा। तो ये होता है त्रिदलीय कपाट और ये होता है द्विदलीय कपाट। तो त्रिदलीय कपाट कहने का मतलब क्या हुआ, किसके किसके बीच होता है, बताइए किसके किसके बीच होता है, दायां अलिंद और दायां निलय के बीच कौन सा कपाट होता है, त्रिदलीय कपाट। और बायां अलिंद और बायां निलय के बीच कौन सा कपाट होता है, द्विदलीय कपाट। तो जब यहाँ पर त्रिदलीय कपाट है और जब यहाँ पर कौन सा कपाट है, द्विदलीय कपाट है, तो जब ये दोनों कपाट बंद होता है, जब ये दोनों कपाट क्या होता है, बंद होता है, तो यहाँ पे लिख देते हैं जब त्रिदलीय तथा द्विदलीय कपाट बंद होता है, जब त्रिदलीय तथा द्विदलीय कपाट बंद होता है तो लब प्रकार का आवाज़ सुनाई देता है। कैसा आवाज़ सुनाई देता है, लब। तो देखिए ये क्या है, त्रिदलीय कपाट है, ये क्या है, द्विदलीय कपाट है। कपाट क्या होता है, कपाट यानी कि ऐसे करके दरवाज़ा की तरह होता है, यानी कि रक्त को नीचे जाने देगा लेकिन ऊपर आने नहीं देगा, ऐसे करके है, और नीचे से रक्त भरा हुआ जाता है, ये इस प्रकार से बंद हो जाता है, ठीक है ना। तो सोचिए ये इस प्रकार से है, अगर ऐसे ये बंद होता है तो ऐसे करने में आवाज़ निकल रहा है कि नहीं, तो उस प्रकार से जब ये दोनों कपाट बंद होता है, त्रिदलीय तथा द्विदलीय कपाट बंद होता है, तो कौन सा आवाज़ सुनाई देता है, लब सुनाई देता है। और दूसरा आवाज़ है क्या, डब। दूसरा आवाज़ क्या है, डब। ये कब सुनाई देता है, जब ये बंद हो गया, जब ये बंद हो गया तो कौन सा आवाज़ सुनाई दिया, लब, ठीक है। अब रक्त कहाँ जाएगा, इसमें जाएगा। ये जब निलय संकुचित होगा तो ये दोनों तो बंद हो चुका है, अब रक्त कहाँ जाएगा, पल्मोनरी ट्रंक में जाएगा। किस में जाएगा, पल्मोनरी ट्रंक में जाएगा, ठीक है। और किस में जाएगा, महाधमनी में जाएगा। किस में जाएगा, महाधमनी में जाएगा, दोनों जगह जाएगा, ठीक है। तो दोनों जगह में क्या होता है, यहाँ पर एक और वाल्व लगा होता है जिसको बोलते हैं अर्धचंद्राकार वाल्व। कौन सा वाल्व, अर्धचंद्राकार वाल्व। तो जब ये अर्धचंद्राकार वाला वाल्व बंद होता है तब कौन सा आवाज़ सुनाई देता है, डब का आवाज़। कौन सा आवाज़, डब का आवाज़। तो इसको भी लिख देते हैं, ये मार्कर नहीं चल रहा है तो दूसरे मार्कर का यूज़ करके लिख देते हैं। जब अर्धचंद्राकार कपाट, कौन सा कपाट, अर्धचंद्राकार कपाट बंद होता हो। कौन सा कपाट बंद होता हो, अर्धचंद्राकार कपाट बंद होता हो। और ये अर्धचंद्राकार कपाट कहाँ होता है, ये पल्मोनरी ट्रंक में होता है और महाधमनी में होता है। तो सबसे पहले रक्त देखिए किसके सहारे आता है, अलिंद में, अलिंद से निलय में आता है, त्रिदलीय तथा द्विदलीय कपाट के सहारे। जब इसमें रक्त भर जाता है तो क्या होता है, ये कपाट बंद हो जाता है, त्रिदलीय और द्विदलीय कपाट बंद हो जाता है इस प्रकार से। और कौन सा आवाज़ सुनाई देता है, लब। और डब कब सुनाई देता है, जब ये दोनों दरवाज़ा बंद हो गया, अब निलय संकुचित होगा तो रक्त किधर जाएगा, एक पल्मोनरी ट्रंक में जाएगा और दूसरे किधर जाएगा, महाधमनी में जाएगा। तो जब उधर से जाता है उसके बाद कौन सा नली बंद यहाँ पर होता है, एक कपाट होता है, उसको क्या बोलते हैं, अर्धचंद्राकार कपाट, अब वो भी बंद हो जाता है। तो जब ये वाला बंद होता है तो डब आवाज़ आता है। लेकिन जब त्रिदलीय और द्विदलीय कपाट बंद होता है तो कौन सा आवाज़ आता है, लब आवाज़ आता है। अच्छा, ये बंद करके करता क्या है, रक्त को वापस आने से रोकता है। किसको, रक्त को वापस आने से रोकता है। जैसे अगर हम इसको संकुचित किए तो इसका रक्त कहाँ गया, पल्मोनरी ट्रंक में और महाधमनी में। कहाँ कहाँ गया, पल्मोनरी ट्रंक में और महाधमनी में, ठीक है। और फिर जब ये रिलैक्स होता है तो मान लीजिए इसको रोकने वाला यहाँ पे कोई नहीं है, तो जब इससे रक्त हमने दिया तो फिर रक्त वापस भी तो आ सकता है, जी बिल्कुल आ सकता है। लेकिन ये ऐसा काम ना हो इसीलिए यहाँ पर क्या लगाया गया, अर्धचंद्राकार कपाट लगाया गया। और जब ये कपाट बंद होता है, जब रक्त ऊपर जाएगा तो ये कपाट क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा और डब आवाज़ सुनाई देगा। कैसा आवाज़ सुनाई देगा, डब आवाज़ सुनाई देगा। तो हृदय का दो आवाज़ होता है, इन दोनों आवाज़ कब सुनाई देता है, कब सुनाई देता है, हृदय चक्र पूरा होने पर। कैसे, हृदय चक्र पूरा होने पर। हृदय चक्र क्या होता है अगला वीडियो में बताया जाएगा, और हृदय की क्रियाविधि अगला वीडियो में बताया जाएगा, ठीक है। तो हृदय की आवाज़ को किस यंत्र द्वारा सुनते हैं, स्टेथोस्कोप द्वारा। और हृदय का आवाज़ कितना होता है, दो प्रकार के, एक होता है लब और दूसरा होता है डब। लब वाला आवाज़ कब सुनाई देता है, जब त्रिदलीय तथा द्विदलीय कपाट बंद होता है तब।
और जब डब आवाज़ का सुनाई कब देता है, जब अर्धचंद्राकार कपाट बंद होता है तब। तो इस प्रकार से क्या होता है, आपका हृदय पेशी मायोजेनिक हृदय खत्म होता है और हृदय का आवाज़ भी क्या होता है, खत्म होता है। इसी के साथ मिलते रहिए और पढ़ते रहिए, मज़े करते रहिए और स्वस्थ रहिए, मज़े से पढ़िए, ठीक है। उसके बाद मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।